आप में से कभी किसी को हिचकी जब आती है, हिकअप्स, कई बार कंट्रोल नहीं होता, बहुत सारे मेथड लगाने के बाद भी हमें रिज़ल्ट नहीं मिलता है। नाउ आई विल शेयर वेरी सिंपल टेक्निक जो आपको विद इन 1 मिनट आपको रिज़ल्ट देगी। कुछ नहीं करना है, जब भी हिकअप्स आएँ आपको एक गिलास पानी भरिए और बैठ जाएं, और पानी को अपोजिट डायरेक्शन से पीना है। इस तरह से, हम यूजली इस तरह से यूँ पीते हैं, आपने इस तरह से पीना है। इस तरह से 4-5 घूंट आप भरेंगे, यू विल फील कि हाँ रुक गई। अगर नहीं रुकती है, 4-5 घूंट और भरें पानी को। जितना दिक्कत होगी, नीचे ख़त्म होता जा रहा है, नो इश्यूज़, आप झुकते जाएं और पीते जाएं उल्टा मुँह कर यहाँ से रख के। एंड ये जो डायफ्राम हमारा एक्सपैंड करता है, इंस्टेंटली यू विल सी अमेजिंग रिजल्ट्स।